हेलो गाइस, कैसे आप सबका स्वागत है मेरे को डेली इंटरेस्टिंग ब्लॉग में। तो गाइस अब सोच रहे हो कि मैं मतलब ऐसा बाल ऐसा चंपी चंपी और यहाँ पे एकदम क्लीन शेव कैसे। तो गाइस अभी बज रहे हैं 4 और मैं अभी नहा के ब्लॉग कर रहा हूँ। सुबह से मैंने ब्लॉग नहीं किया क्योंकि सुबह से मैं दुकान पे था और आज फ्राइडे तो नमाज़ पढ़ने भी गया था इसलिए। और अभी तो बज रहे हैं 4, तो अभी जाते हैं दुकान में, देखते हैं क्या सीन है। और आपको थोड़ा स्वेलिंग लग रहा है क्या मेरे फेस में? और गाइस देखो एक और चीज़ दिखाता हूँ आपको, ये देखो मेरा स्टैंड टूट गया। कल व्लॉग कर रहा था जिम में, करते करते एकदम से मेरे को हल्का सा ये डगमगा रहा था, तो इसको जैसे मैंने निकाला तो ये पूरा टूट गया, ये जो ऊपर का पोर्शन है। भाई गाइस मैं भी फट से कपड़े पहन लेता हूँ, फिर आपको डायरेक्ट दुकान में मिलता हूँ, देखते हैं। और आज का वेदर भी बहुत ज़्यादा मस्त है, मतलब धूप नहीं है, एकदम ज़बरदस्त वाला वेदर है। तो अभी देखते हैं, डायरेक्ट दुकान में जाते हैं, साफ़ सफाई करते हैं थोड़ी। चलो चलते हैं अभी दुकान के लिए। और धूप तो आज है नहीं तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है गाइस। फाइनली वी आर इन दुकान और कस्टमर्स मेरा वेट कर रहे थे, एक दो भी आना स्टार्ट कर दिए। और बाकी तो गाइस अभी धूप नहीं है तो मस्त ठंडा ठंडा माहौल है, तो आगे कस्टमर्स वगैरह बैठे हुए हैं, देखते क्या होता है आगे। और मस्त हवाएं भी चल रही है गाइस, आज बहुत सही वेदर है। लेट्स सी आगे क्या होता है। गाइस यहाँ पे मेरे एक दोस्त आए थे, हाय कर दो। हेलो। तो इनका एक मस्त एयरबोट आया है जो मेरे दुकान पे डायरेक्ट आ रहा है, तो इसकी भी अनबॉक्सिंग बारह करते हैं। ये भैया लेके आ रहे हैं 5335। अभी अनबॉक्सिंग चालू हो गई है। दिखने में तो मस्त ही दिख रहा है बोल्ट। हाँ, अरे बाप रे, इतनी कागजात है इसके साथ। कितने का वो? अरे दिखने में तो जबरदस्त है। यहाँ से ओह, यहाँ पे लाइट जल रहा है उसकी ग्रिल पे। हाँ नीचे ना हाँ, है तो मस्त है। कितने का पड़ा? ये 1600। अपने को भी लेना पड़ेगा। हाँ, कितनी एम एच बैटरी इसकी? 60 आवर्स की बैटरी है। अच्छा, 60 घंटे आराम से चलेगा ना गाइस। तो गाइस देखो डिज़ाइन बहुत ज़बरदस्त है इसका। दो पोर्ट क्यों दिए? अलग अलग चार्ज होता है। दो पोर्ट इसलिए दिए, अलग अलग चार्ज होता है। अच्छा, मतलब एक सिंगल करने के लिए। हाँ, और साथ में करना रहेगा तो? नहीं साथ में भी कर सकते, साथ में होता है ना। मे भी साथ का ही होगा वो, साथ का ही होगा। किसी में भी करो। थोड़ा कनेक्ट हुआ क्या बोलते साउंड क्वालिटी? अभी चालू हुआ था वो, गेमिंग है वो। हाँ, मतलब इसमें लैग वो डिले वाला सिस्टम डिले वाला सिस्टम नहीं है। वही सही है। डिले होता है ना फिर दिमाग खराब हो जाता है। साला इधर नेट ही नहीं चलता, पता नहीं। आ रही है क्या बस? साफ तो रहेगा ही, उसी के पैसे। देसी अच्छा है। अभी हमने मस्त से इसकी टेस्टिंग एकदम ज़बरदस्त था। और कॉपीराइट आ जाता करके मैं आपको सॉन्ग सुनाते नहीं तो थोड़ा पास से सुनाया रहता आपको, उसकी आवाज़ बहुत मस्त है। मैं भी सोच रहा हूँ कि मंगा लूँ। बाकी तो अभी मेरे दोस्त भी चले गए और गिराकी भी ठंडी है, ज़्यादा लोग हैं नहीं, तो मैं आराम से भी रील्स देखता हूँ जब तक कि कस्टमर्स नहीं आते। मैंने एकदम पराठे वराठे बनाने का काम तो ख़त्म कर दिया है। इसमें मस्त पूरा सारे पराठे बना के रख दिए। अब देखते हैं कस्टमर्स कब तक के आते हैं। तो गाइस अभी टाइम है दुकान बंद करने का, हमारी गिराकी हो चुकी है, ठीक ठाक हो गई है जो भी है। बस अभी टाइम है दुकान बंद करने का, बंद करते हैं, अब डायरेक्ट घर में जाते हैं और निकल जाएंगे ट्रेन करने के लिए। आज मेरा ट्राइसेप का सेशन है, देखते हैं कैसा जाता है। फाइनली वी रीच नाउ स्टार्ट ओवर वर्क और आज मेरा ट्राइसेप का सेशन है।